हेलो प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे एनिमल्स नेम यानी जानवरों का नाम। तो ये क्या है? हाथी। हाथी को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? एलिफेंट। एलिफेंट को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? हाथी। क्या कहते हैं? हाथी। तो नेक्स्ट ये है टाइगर। टाइगर को हम लोग हिंदी में कहते हैं क्या? चीता। तो ये है टाइगर, इंग्लिश में हमको लोग कहेंगे क्या? टाइगर। हिंदी में कहेंगे चीता। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? चीता। नेक्स्ट आपका ये एक है हॉर्स। हॉर्स में घोड़ा। घोड़ा को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? हॉर्स। हॉर्स को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? हॉर्स को हम लोग हिंदी में कहते हैं घोड़ा। और ये आपका नेक्स्ट है एक सांड। सांड को हम लोग हिंदी इंग्लिश में क्या कहते हैं? बुल। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? बुल। बुल को हिंदी में क्या कहते हैं? सांड। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? बुल को इंग्लिश में कहेंगे सांड। और ये आपका है एक बंदर। बंदर, इसको इंग्लिश में कहेंगे मोंकी। मोंकी को हिंदी में क्या कहेंगे? बंदर। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? बंदर। ये भी बहुत शरारती बंदर होते हैं। ये आपका है शेर। शेर जो कि जंगल का राजा होता है, इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं लायन। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? लायन। लायन के हिंदी में कहते हैं शेर। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? शेर। आपका ये है एक सुअर। सुअर को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? पिग। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? पिग। पिग को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? पिग मी सुअर। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? पिग मी सुअर। यहाँ पे क्या लिखा है? कुत्ता। कुत्ता एक पालतू जानवर है, इसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं डॉग। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? डॉग। डॉग मीन्स क्या होता है? कुत्ता।